نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام, نوجوان دوستوں, بزرگوں اور بھائیوں, آج بتاریخ 24/14/1443 ہجری مطابق 1 اکتوبر 2021 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ میں جس موضوع پر آپ حضرات کی خدمت میں قرآن و سنت کی روشنی میں کچھ گزارشات لے کر کے حاضر ہوا ہوں وہ موضوع ہے دشمنوں سے کیسے بچیں. آپ کو اس بات کا اچھی طرح سے علم ہونا چاہیے کہ آج پوری دنیا کے اندر اسلام اور مسلمانوں کے دشمن بربریت, حیوانیت اور دہشت کے دلدادہ ہو چکے ہیں. جس طرف نظر اٹھتی ہے اس طرف اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف طوفان بدتمیزی بپا ہے. جنہیں سلیقہ نہیں جامع میں اٹھانے کا, انہیں یہ ناز ہے یہ میں کدہ ہمارا ہے. جنہیں تمیز نہیں, شعور نہیں, لباس کی بھی, دنیا میں زندگی گزارنے کی بھی, جنہیں علم اور دانش, عقل و خرد, ذہانت کے جو سے کوئی تعلق نہیں اور علم و عمل کے دشمن ہیں, وہ بھی سر اٹھا کر میڈیا پر ہر جگہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف بکواس کرتے پھرتے نظر آتے ہیں. عزیزان گرامی, یہ داستان بہت المناک ہے. اس منبر رسول سے کئی دفعہ, کئی موقعوں پر میں نے آپ حضرات سے یہ بات کی ہے کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. روز ازل ہی سے اسلام اور کفر کا, شر اور خیر کا, آگ اور پانی کا, مسلمان اور شیطان کا بیر رہا ہے, ستیزہ کار رہا ہے. ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بولہبی, بولہب, بوجہل, فرعون, نمرود ہر دور کے اندر رہے ہیں اور انہوں نے اسلام کے خلاف, اسلام لانے والوں کے خلاف, اسلام قبول کرنے والوں کے خلاف, اسلام پر عمل کرنے والوں کے خلاف نہ جانے نت نئی کیسے کیسے مکر, کیسے کیسے فریب, کیسی کیسی دجال دجل اور کیسے کیسے ہیلے اور بہانے کر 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 کے اسلام اور مسلمانوں کو مٹانے اور ختم کرنے کی انہوں نے کوشش کی. لیکن اللہ تبارک و تعالی یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم, وہ چاہتے ہیں کہ اپنے منہ کے پھونکوں سے اللہ کے اس نور کو بجھا دیں.
अल्लाह की इस रोशनी को ख़त्म कर दें। लेकिन अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह का ये नूर, अल्लाह की ये रोशनी फैल के ही रहेगी, दुनिया को रोशन करके रहेगी। ये मुशरिकीन, ये कुफार चाहे जितने मकर और हीले कर लें, चाहे जितने बहाने कर लें, बहरहाल अल्लाह का ये दीन गालिब होके रहेगा और फैल करके रहेगा। इस इस्लाम से नफरत की वजह क्या है, दीन इस्लाम से अदावत का सबब क्या है, ये एक अलग मौजू है। मैंने तैयारी करी इस मौजू पर, बहुत कुछ मवाद मैंने जमा किया, इंशाल्लाह फिर किसी मौके पर। खुतबा जुमा इतना वक्त तवील नहीं होता कि उसके अंदर इतनी लंबी गुफ्तगू की जाए। ये मौजू भी बजाते खुद बड़ा वसी मौजू है कि दुश्मनों से कैसे बचा जाए जब आपके चारों तरफ दुश्मन हो। और मैं उन दुश्मनों की बात नहीं कर रहा जो आपके अपने जाती दुश्मनियों के अंदर लोग हैं, आपके खेत, आपके घर, आपके रुपए पैसे, आपके हक हकूक, आपके अपने भाई कलमा पढ़ने, मैं उन दुश्मनों की बात नहीं कर रहा। मैं उन दुश्मनों की, इंटरनेशनल दुश्मनों की बात कर रहा हूं, क्योंकि हमारी ये गुफ्तगू निजी तौर पर आपसी दुश्मनी का इलाज वो अलग मौजू है, वो हम आपस में बैठ करके करेंगे। लेकिन ये खुतबा जुमा पूरी दुनिया सुन रही है, पूरी दुनिया इस वक्त गोश बरावाज है, पूरी दुनिया चाह रही है कि हमें कुछ ऐसे तदाबीर बताए जाएं, कुछ ऐसी हिकमतें बताई जाएं, कुछ ऐसी दानिशवरी की बात की जाए, कुरान और सुन्नत के अंदर कुछ ऐसे गाइडेंस, ऐसे खतूत, ऐसे लाइन बताए जाएं, ऐसा मार्गदर्शन किया जाए कि हम दुश्मनों से बच सकें, इस्लाम को बचा सकें, और मुसलमान भी उन तदाबीर पर, उन हिकमतों पर, उन राहों पर चल करके खुद की भी इज्जत व आबरू और खुद के भी मुल्क को, वतन को, सबको वो बचा सकते हैं। अजीजान गिरामी, इसी सबब से चूंकि रोजाना हर किस्म की बातें शुरू होती हैं पूरी दुनिया के अंदर, अब पूरी दुनिया एक गांव की तरह हो चुकी है। ऐसा नहीं पहले की तरह कि फलाने गांव में मैयत हो गई तो दूसरे गांव वालों को पता कब चला, जब शादी ब्याह में या किसी मुनासिबत से मुलाकात की बात आई तो पता चला फलाना का इंतकाल हो गया, पता ही नहीं चलता। 15-15 दिन, एक एक महीने, एक जमाने में आपने भी देखा होगा जो पुराने लोग यहां हैं कि 20-20 दिन, 15-15 दिन के, एक एक महीने के बाद खत आता था, तब पता चलता था कि वालिदे गिरामी कदर का इंतकाल हो गया या वालिदा की मौत हो गई या फला फौत हो गया या फला हो। अब तो हालत यह है कि बेड के ऊपर है, बिस्तरे मर्ग पर हैं और लाइव बाकायदे बैठ करके देखा जा रहा है, सुना जा रहा है, सब कुछ हो रहा है। तो आज दुनिया एक गांव से भी ज्यादा छोटी हो गई, एक घर की तरह हो गई कि हम यहां बैठकर खड़े होकर खुतबा दे रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया इसको सुन रही है, गोश बरावाज है और फिर बाद में भी इसको सुना जाता है। तो इसलिए यह बेहद जरूरी है। मैंने सोचा कि कुछ खबरें इधर उधर की आती हैं कि कोई मरने की तैयारी कर रहा है, कोई कह रहा है कि अगर मुसलमानों को खत्म नहीं किया गया, इस्लाम को मिटाया नहीं गया, हमारे मुल्क को ये नाम नहीं दिया गया, हमारे देश को वो नाम नहीं दिया गया, हमें ये नहीं बताया गया कि ये फलाने मजहब का मुल्क है, वो फलाने मजहब, तो हम जाकर के पानी के नीचे डूब के मर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। डेडलाइन 25-26 घंटे की दी हुई है। ऐसे ऐसे आतंकी, ऐसे ऐसे दहशतगर्द लोग पैदा होते हैं और इस तरह की बात करते हैं और मुल्क और वतन को भी बर्बाद करने की बात करते हैं, इस्लाम को भी बर्बाद करने की बात करते हैं, हुकूमत को भी टारगेट पे रखते हैं। खैर, कहने का मतलब यह है कि दुनिया के अंदर निज नई आवाजें जो उठती हैं हम लोग सुनते हैं और मुतासिर होना लामहाला जरूरी है। इसलिए हमें अपने घर की हिफाजत की जरूरत है कि हम अपने घर को कैसे बचाएं। हम दुश्मनों से, हम सर्दियों से जिस तरह बचते हैं, हम गर्मियों से जिस तरह बचते हैं, हम बारिश के पानियों से जिस तरह बचते हैं, हम हैवानात और दरिंदों से बचते हैं और इसी तरह मूजी जानवरों, मूजी हैवानात से बचने की कोशिश करते हैं, अपने आप की हिफाजत करते हैं, ऐसे ही ऐसे आज के दौर में मूजी जानवरों से भी ज्यादा अजियतनाक, मूजी जानवरों और हैवानात से भी ज्यादा खतरनाक आज इंसान खतरनाक बन चुका है। आपका पड़ोसी खतरनाक बन चुका है, जिसके बगल में आप रहे वो खतरनाक बन चुका है, उसके अंदर हैवानियत और बर्बरियत है। क्यों? इसलिए कि इसके अंदर जुल्मत है, उसके अंदर तारीकी है, उसके अंदर अंधेरा है, वो इल्म से बेबहरा है, वो अपने माने, अपने पैदा करने वाले की जब इज्जत नहीं करता, जिसने उसको जन्म, जिसने उसकी तखलीक की,
जिसने उसे पैदा किया, जिसने उसे बनाया, जिसने उसे जमीन जमीन का ये नरम बिछौना दिया, जिसने आसमान की छत दी, जिसने सूरज की रोशनी अता फरमाई, जिसने उसे रात दिया, दिन दिया, जिसने उसे सेहत दी, जिसने उसके चेहरे, उसकी नाक, उसके होंठ, उसके मुंह, यानी गोया की सब कुछ खूबसूरत तरीन कदोकामत जिस मालिक ने उसे अता फरमाया, वह उस मालिक का गद्दार है, वह उस मालिक का आतंकी है, उस मालिक का दहशतगर्द है, उस मालिक का बागी है वो। जब अपने मालिक की पहचान उसको नहीं तो हमारी तुम्हारी पहचान क्या होगी? बल्कि वो तो अपने मालिक का दुश्मन है, जो उस मालिक की तरफदारी करे वो उसका भी दुश्मन बन जाएगा, है कि नहीं है? वो आपको इसीलिए दुश्मन समझ रहा है कि आप क्यों ये बात कर रहे हैं, आप उसके झूठे माबूदों को क्यों नहीं खालिक मान रहे हैं, मालिक मान रहे हैं, वो माबूद जिसको वो खुद अपने हाथों से बनाता है। बात समझ में नहीं आई? जिन खुदाओं को उसने अपने हाथों से बनाया, उसको रंग रोगन किया है, उसने उसकी आंखें बनाई, उसके उसके जिस्म बनाए, जिस्म के नशेबो फराज बनाए और क्या क्या बनाया आपको पता ही है, वो कहता है ये खुदा है। ये बात उल्टी मंतिक समझ में नहीं आती। वो कैसे खुदा हो सकता है, वो कैसे माबूद हो सकता है जो अपनी परेशानियों को जो एक मक्खी नहीं हटा सकता। मैं इससे भी बुरी मिसाल ला सकता हूं, लेकिन जरूरत क्या है, आप लोग समझदार हैं। जो एक मक्खी भी नहीं हटा सकता अपने चेहरे के ऊपर बैठी हुई मक्खी, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि अगर एक मक्खी उनके चढ़ावे में से जुबाब, अगर एक मक्खी जो उसके ऊपर बूंदियां जलेबियां मिठाइयां चढ़ाई गई हैं, अगर उसमें से मक्खी वो शीरा ले ले तो उस मक्खी से वो शीरे को भी छीनने की कुव्वत और ताकत नहीं रखता है, उसको वो खुदा कैसे हो सकता है? वो कैसे इस ब्रह्मांड का बना, जो खुद बना हो वो कैसे बनाएगा ये बताओ, जो अपने बनने का खुद मुहताज। गरज बात बड़ी लंबी ना हो जाए, कहने का मतलब यह है कि हकीकतें समझाने की भी हमारी आपको जरूरत है। हम सबको यह बताना चाहिए, लोगों को बताना चाहिए, समझाना चाहिए। ठीक है, हम किसी के माबूद को बुरा नहीं कहते, किसी के मजहब को गलत नहीं कहते, जो तुम करते हो हमको क्या गलत पड़ी, हम अपनी बात तो कर सकते हैं भाई, हम अपनी बात तो कर सकते हैं, ये हमारा माल है, हम अपने माल के बारे में तो कह सकते हैं ना कि भाई ये हमारा माल है, इसकी ये खूबी है, ये फ्रेश है, ये ताजा है, इसकी खूबियां ये हैं, ये दूसरे मालों से इसलिए अलग थलग है, मुनफरिद है। अगर एक किस्म का माल है, मसलन मौज का, केले का, केले की दुकान आपके पास है, अगर आपके पास अमरूद की दुकान है, अगर आमों की दुकान है, तो आप तो ये कह सकते हो ना कि लोग कह सकते हैं अरे भाई वो भी आम है, ये भी आम है, ये भी आम है, सब आम बराबर है। आप कह सकते हो ना भाई बात तो सही है, आम तो ये भी है, आम वो भी है, हम आपके आम को बुरा नहीं कहते, लेकिन हमारा आम जो है ये लांगड़ा आम है, या ये चौसा आम है, या ये फलाना आम है, या अल्फांसो आम है, इसकी खूबी यह है, इसके अंदर ये खुशबू है, इसके अंदर मिठास, इसके अंदर दूसरे जायका दूसरे आमों से मुख्तलिफ, इस तरह से आप बता सकते हो कि नहीं बता सकते हो? क्या जरूरत है आपको कहने की, नहीं तेरा माल गलत, तेरा माल गलत, तेरा गलत। इस्लाम हमें यह नहीं सिखाता, हमें इस्लाम यह नहीं सिखाता, हमें इस्लाम यह सिखाता है कि तुम अपनी बात करो। या अय्युह الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون। ऐ लोगो अपने उस रब की इबादत करो, उस मालिक की इबादत करो जिसने तुमको भी और तुम्हारे बुजुर्गों को भी और बड़े लोगों तुम्हारे पिछले लोगों को भी पैदा किया है, ताकि तुम एक साधारण मनुष्य बन सको, बेहतरीन इंसान बन सको। इस्लाम अपनी बात करता है, और हमारे पास इतने पॉजिटिव बातें हैं, इतनी मुस्बत और इतनी आला किस्म की तालीमात हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, एक शख्स, एक मुसलमान दूसरों को कहने की क्या जरूरत है, अरे तू तो अपने भाई के बर्तन में भी नहीं खाता, तू तो अपने भाई के उसमें नहीं खाता, तू तो फलान, आपको ये सब कहने की क्या जरूरत है? आप तो ये कह दें कि साहब इस्लाम लाने वाला ऐसे ही है कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नमाज। अल्लाह का घर है, अल्लाह की मस्जिद है, कलमा पढ़ रहे हो, पाको साफ हो, वेलकम, अहलन व सहलन, आ जाओ, नमाज पढ़ो, बैठो, सुकून हासिल करो। हम सब एक साथ एक थाली में बैठ करके खाना खाते हैं, एक दूसरे का जूठा खाते हैं, एक दूसरे के गिलास में हम पानी पीते हैं, हमें क्या जरूरत है कहने की तू तो अपने भाई का जूठा नहीं खाता, तू तो अपने माँ बाप के साथ नहीं बैठता, तू तो फला, तू तो फला। वो हजारों ऐब जो है
हमें वो सब गिनाने की जरूरत नहीं। आप अपना काम करें, आप बेहतरीन से बेहतरीन जो इस्लाम ने आपको अखलाक दिया है, इस्लाम की जो तालीमात हैं, आप मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कर लें, उनके सीरत और अखलाक की बात करें, इंशाअल्लाह तबारक तआला आपकी दावत कामयाब हो जाएगी। मैं आपसे आपको बतौर मिसाल एक मिसाल मैं देना चाहता हूँ। मिसाल के तौर पर यह गिलास है, यह गिलास है, कितना साफ और सुथरा है, लेकिन आप ये कितना अच्छा पानी ये यहां रखा हुआ है। एक शख्स ने आपको पानी ला करके पेश किया, जिस गिलास को आपने देखा तो मैला सा लगा, कुचैला सा लगा, वो पानी भी साफ सुथरा आपको नजर नहीं आ रहा है, बल्कि मटमैला पानी नजर आ रहा है या उसमें कुछ नुक्स नजर आ रहा है। आप अगर उस आदमी से कहोगे कि आपका ये गिलास मैला है, आपका ये गिलास का पानी साफ नहीं है, बेहतर नहीं है, ऐसा नहीं है वैसा, तो वो हो सकता है आपकी बातों को अक्सर तो इनकार ही कर देगा। अरे आप भाई साहब, हमारे पास यही पानी है, इसी तरह का गिलास है, या वो कह दे हमारे पास यही है, तो हम दूसरा क्या कहां से लाएंगे। बजाय लेकिन एक अकलमंदी की बात मैं आपको बताऊं, बजाय ये सब कहने के कि वो उज्र करे, वो हीला करे, वो उसके ऊपर दलील पेश करे कि साहब ये पानी बहुत अच्छा है, बहुत साफ है, ऐसा है वैसा है इसके, आप चुपचाप अगर एक गिलास का साफ सुथरा पानी उस गिलास के बगल में ला करके आप रख दें, इसी तरह से जो इसके अपोजिट है, ये पानी साफ सुथरा है, आप कुछ ना कहें, सिर्फ गिलास उसके बगल में रख दें, थोड़ा ही देर, थोड़ा ही वक्त गुजरेगा कि वो अपना मैला कुचैला गिलास हटा लेगा, उसको एतराज करने की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी। क्यों? इसलिए कि आपने साफ सुथरा पानी उसके सामने ला करके रख दिया, वो हटा लेगा। आज एक मिसाल मैं ये दे करके आपको ये बतलाना चाहता हूं कि बजाय इसके कि आप किसी की क्रिटिसाइज करें, पूरी दुनिया मैंने बताया एक विलेज की तरह हो चुकी है, न जाने कैसे कैसे दिमाग और ख्यालात के लोग हैं। अमा आपका जो माल है, आपकी जो चीज है, आप वो बेहतरीन अंदाज से पेश कर दें, आप कामयाब हैं, आप कामयाब हैं। दुनिया को ये बताएं कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिलमारूफी व तनहौना अनिल मुनकर, ये हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह ने हमें यहाँ मार काट करने के लिए नहीं भेजा है, अल्लाह ने हमें कत्ल व गारतगरी करने के लिए नहीं भेजा, अल्लाह ने किसी को नाहक तौर पर ज़बह करने का हुक्म हमको नहीं दिया। ये बदनाम करने वाले शयातीन हैं, ये चोर हैं जो मुसलमानों के बारे में ये बयान करते हैं कि मुसलमान कटुआ है, मुसलमान कातिल है, मुसलमान जानी है, मुसलमान फाहिश है, मुसलमान चोर है, मुसलमान मलिच है, मुसलमान गंदा है, मुसलमान बुरा है, ये सारे चोर हैं। क्यों? ये अपनी चोरी छुपाने के लिए उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, उल्टा ये इल्जाम लगाकर हमको मरऊब करना चाहते हैं, हमको मरऊब करना चाहते हैं, हमारे ऊपर हमला करना चाहते हैं, उल्टा खुद दहशतगर्द हैं, खुद आतंकवादियत के शिकार हैं, खुद आतंकी हैं ये मरदूद, लेकिन उल्टा आपको चोर चोर कह करके बदनाम कर रहे हैं, रुसवा कर रहे हैं, लब जिहाद का नाम दे करके, और पता नहीं क्या लब लैंड का नाम दे करके, लब माफिया का, पता नहीं कैसे कैसे, कोई बहन किसी की भाग जाए, किसी के साथ अगर कोई किसी का कोई अगर कहीं पटाखा फोड़ दे तो बाद में उसकी तफ्तीश होगी, फौरी तौर पर कह दिया जाएगा ये मुसलमान है, मुसलमान ही ये लब जहाद करके इसकी मां भगा के लेके गया, लब जहाद करके इसकी बेटी भगा के लेके गया, लब जहाद लब जहाद लब जहाद, जहाद इतना पाकीजा लफ्ज है, इसको भी इन खबीसों ने बर्बाद बदनाम करने की कोशिश की कि यह लब जहाद है। ये क्या है? अलगरज इस्लाम को मुख्तलिफ तरीके से तुमको भी आतंकी आतंकी अजीजान गिरामी, लेकिन इसका हल क्या है? ऐसे दुश्मनों से आप कैसे बचोगे? ऐसे बचोगे कि बस नहीं नहीं हम लब जहाद नहीं करते, नहीं नहीं हम जहाद के खिलाफ हैं, नहीं नहीं जहाद को हम हराम कर। सुनो, जहाद जाओ, जलो, मरो, कटो, मूतू बगैज़िकुम, एक बात अच्छी तरह से सुन लो, ये जहाद ही है, ये वो जहाद नहीं है तुम्हारा जिनाकारियों वाला, बदकारियों वाला, जिसको तुमने जहाद के साथ तुमने लब और लैंड और पता नहीं पानी और क्या क्या तुमने जोड़ रखा है बदनाम करने के लिए। ये बड़ा पाकीजा लफ्ज है, ज़िर्वतु सिनामिल इस्लाम है, इस्लाम की बुलंद चोटी है, मुल्क हो या वतन हो या दीन हो, इसकी इज्जत और आबरू बचाने के लिए मुसलमान अपने सीने सरहदों के ऊपर लेके खड़ा होता है और दुश्मनों का मुकाबला करता है, इसको जहाद कहा जाता है। समझ में बात आई कि नहीं आई? बोलो। इसकी बेटी, उसकी बेटी, उसका भाई, उसकी बहन, उसकी अम्मा, उसकी दीदी, उसकी नानी, ये जो भगे भाग भाग करके हो रहे हैं, ये जहाद
ये तुम्हारे धर्म में जहाद हो सकता है। मुसलमान इसको जहाद तसलू, इसे जहाद ये नहीं कहता मुसलमान। मुसलमान तो ये कहता है कि अगर कोई दुश्मन मुल्क पर हमलावर हो रहा है, हर अहले वतन पर उस वक्त वाजिब हो जाता है कि अपने मुल्क की देश की इज्जत आबरू को बचाए। वो किसी भी मुल्क का रहने वाला, हर एक को अपने अपने मुल्क के डिफेंस और हिफाजत करने की का हक हासिल है। और ये कलमा जहाद ही है जो उन्हें सरहदों पर अपनी जान हथेलियों पर लेके जाने पर मजबूर करता है। तुम्हारे जैसे थुड़दिले बुजदिल हैं, जब मौका आए तो जा करके दुश्मनों के तलवे चाटने वाले, ये क्या करेंगे जहाद? इनको क्या सलीका, इनको क्या शऊर है? तो खैर, कहने का मतलब यह है कि मुसलमानों को इस तरह से तंग किया जाता है, लेकिन मुसलमानों का रवैया क्या होना चाहिए यह समझने की जरूरत है। पूरी दुनिया में, वो अमेरिका हो, जापान हो, चाइना हो, कोई भी मुल्क हो, यूरोप हो, मशरिक हो, मगरिब हो, शिमाल हो, जुनूब हो, मैंने शुरू में बताया कि आज इस्लाम और मुसलमानों के ऊपर सारे ऑफेंस कर रहे हैं, हमले कर रहे हैं, और मुसलमान डिफेंस में लगा हुआ। डिफेंस करना है तुमको, अपना अखलाक सुधारना पड़ेगा। अगर दुश्मनों को नबूवत के चेहरों से दुश्मनी है तो तुम्हें नबूवत का चेहरा और फेस बनाना पड़ेगा। अगर नबी कायनात के किसी अखलाक से उनको दुश्मनी है तो तुमको नबी व नबूवत के उस अखलाक को अपनाना पड़ेगा। क्यों? इसलिए कि तुम्हारा दुश्मन तुम्हें खत्म करने के पीछे लगा हुआ है और तुम इस कदर बुद्धू हो कि दुश्मन ही के नक्शे कदम पे चल रहे हो, दुश्मन ही के वतीरे पे चल रहे हो, दुश्मन ही के तौर तरीके अपना रहे, दुश्मन ही का लिबास और हुलिया अपना रहे, दुश्मन ही के समाज और कल्चर और तहजीब और सकाफत को अपना रहे। तुम हो कि कहां जा रहे? दुश्मन तुम्हें तो नीस्त नाबूद करने पे लगा हुआ है और तुम दुश्मनों के तहजीब और दुश्मनों के तमद्दुन को अपनाने की कोशिश करते हो। तो तुम्हारा जो दुश्मन है, इस्लाम का जो दुश्मन है, जो वो अल्लाह का दुश्मन है, वो अल्लाह का दुश्मन है, उसे तुम्हें समझने की जरूरत है अजीजाने गिरामी। तो इसलिए जरूरत इस बात की है कि हम अपने अखलाक को, अपने ईमान को, अपने अकीदे को दुरुस्त करें। दुश्मन देखता है कि हम बिठा के पूछते हैं, यहां बिठा दिया, वहां बिठा दिया, वहां वहां लगा दिया, वहां कर दिया, और ये मुसलमान सुला के पूछता है। लंबी लंबी दरगाहें, कब्रें, ताजिए, शद्दे, अलम, ये से तुम मामूली समझते हो, इसे तुम मामूली समझते हो? ये मामूली नहीं है, ये वो जुर्मे अजीम है जिसकी सजा तुम्हें मिलेगी दुनिया में भी और आखिरत में भी, जब तक तौबा नहीं करोगे। याद रखो, अल्लाह की रहमतों के लिए ये रुकावट है। क्या समझते हो? ये दीन है, ये दीन का तमस्खुर है, मजाक है, और दीन का मजाक उड़ाओगे तो नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा और अल्लाह ने फरमा, ومن يبتغ غير الاسلام دينا فلن يقبل منه, इस्लाम के सिवा अगर कोई दूसरा दीन तुम लेके आओगे, فلن يقبل منه, तो वो कबूल नहीं किया जाएगा। وهو في الآخرة من الخاسرين, और वह आखिरत में खसारे में से। और محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ने फरमा कि جعل الذلة والصغار على من خالف امري, मेरे दीन की मुखालफत जो भी करेगा, जिल्लत और रुस्वाइयां उसके थोपड़े के ऊपर, उसके चेहरे के ऊपर मार दी जाएंगी। ये जिल्लत और रुस्वाइयां, ये जबूहालियां, ये निखमत, ये दुर्गत जो आज हमारी है कि आज जिन्हें बात करने का सलीका नहीं, जिन्हें जुर्रत नहीं है, जो हैवानों से भी बदतर उलाइका कल अनआमी बलहुम अदल, अल्लाह ने फरमा कान हैं उनके सुनते नहीं, आंखें हैं देखते नहीं, और दिल है पर जो है क्या कहते हैं समझते नहीं, अल्लाह रब्बुल जलाल उलाय का कल अनआम, ये जानवर हैं, बलहुम अदल, बल्कि ये जानवरों से भी ज्यादा बदतर है। जानवर फिर भी अपने मालिक को पहचानता है, अपने मालिक को हैवान जानता है। दो लुकमे खाने वाला कुत्ता आपके दरवाजे पर बैठा रहता है, अगर अजनबी भी गुजरता है तो उसके ऊपर दौड़ता है, भौंकता है, क्योंकि वह आपका नमक खार है। लेकिन ये दो पैर का जानवर अल्लाह का खाता है, पीता है, फिर भी शिर्क बिल्लाह करता है, कलमा पढ़ता है, या मरदूद ये ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़कर ये उर्स करता, मेला करता है, ये लड़कियों औरतों को ले जाकर नचवाता है और अपने आप को बहुत बड़ा वली अल्लाह कहता है, ये शैतान लईन है, ये मरदूद है। तौबा करना पड़ेगा तुम्हें, वरना इसी तरह से जूते खाते रहोगे, कोई तुम्हें बचाने वाला नहीं होगा सिवाय अल्लाह। बात समझ में आ रही है?
ये दीन तुमने लोगों को बतलाया हुआ है तो तुमको क्या फर्क पड़ता है, उनको क्या फर्क पड़ता है। आज तुम आतंकी है। एक जमाना था, मुझे याद आया, सन 1857 की बात है, जब मुतहदा हिंदुस्तान था, अंग्रेज काबिज थे, मुगलिया सल्तनत खत्म हो गई, अंग्रेज काबिज थे, मुसलमानों ने आलम जिहाद बुलंद किया और शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी के पोते शाह इस्माइल शहीद देहलवी, सैयद अहमद देहलवी, ये वो लोग थे, मुवाहिदीन की जमात थी, जिन्होंने दिल्ली से लेकर के बिहार और बंगाल और वहां से लेकर के केरला और मद्रास और शर्क से लेकर सिंध और पूरा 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 अफगानिस्तान तक, बालाकोट तक पहुंचे सिखों के खिलाफ और क्या कहते दुश्मनी अंग्रेजों के खिलाफ उन्होंने जंगें लड़ी। उस वक्त अंग्रेज परेशान हो गए कि आखिर ये कौन लोग हैं, तो खुद मुसलमानों में मुनाफिकीन मौजूद हैं, ये सारे दरगाही मजारी कुबूरी यही लोग थे, क्योंकि वो लोग शिर्क बिदत के खिलाफ थे, इसलिए ये उनके खिलाफ थे। वो जानते थे कि अब उस वक्त शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह की तहरीक सऊदी अरब में एक रोशनी पैदा कर चुकी थी और सऊदी अरब अल्हम्दुलिल्लाह यहां पे हुकूमत सऊदिया कायम हो चुकी थी। अब उन लोगों ने कहा कि यहां तो दफले और कब्रें बराबर कर दी गई, सब कुछ सहाबा की खबरें, पाको साफ शिरकी अमाल हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह मक्का और मदीना जन्नतुल बकिया बकिया करकत वगैरह सब साफ। उन्होंने कहा हो ये वहाबी लोग हैं, ये वहाब, वो अब्दुल वहाब मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब वहाब की तरफ मंसूब किया, हालांकि उनका नाम अब्दुल वहाब नहीं था। शेखुल इस्लाम जिन्होंने शाह सऊद के साथ मिलकर के मम्लकत सऊदी अरबिया बनाई, उनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब था, मोहम्मद बिन मोहम्मदी नहीं कहा, मोहम्मदी कहते तो दुनिया थूकती कि अगर वो मोहम्मदी है तो तू कौन है, तू कौन है, अबू लहबी है, अबू जहली है, तू कौन है, वो तो मोहम्मदी है। इसलिए उन्होंने कहा नहीं इसको वहाबी कह, और वहाबी भी कहने के लिए अल्लाह ताला ने भी उनकी जुबान पर ऐसा नाम दिया जो खुद का अल्लाह का नाम है, वहाब, अल्लाह का नाम वहाब है, और उसकी जब वहाबी यानी अल्लाह वाले वहाब वाले वहाब अता करने वाला बख्श करने वाला, समझ में बात आई कि नहीं। गालियां भी गालिब ने कहा था ना कि कितने शीरी हैं तेरे लब की रकीब, गालियां खा के बेमजा ना हुआ, गालियां खा के, तो गालियां खा के भी, हालांकि हम ये कहते हैं या ममलकत सऊदी अरबिया में भी किसी भी सऊदी से आप पूछो अंता वहाबी, वो कहेगा उस वहाबी अना मुस्लिम, सिर्फ मैं मुसलमान हूं, किसी भी सऊदी से पूछो तुम वहाबी हो। ये सिर्फ हमारे बर्रे सगीर में अंग्रेजों को इन कब्र परस्तों ने सुझाया कि जिनकी पेशानियों पे जो ज्यादा नमाज पढ़ते हैं, जिनकी दाढ़ियां लंबी लंबी हैं, जिनके कुर्ते लंबे पजामे छोटे हैं, जो तौहीद की बात करते हैं, ये निशानी है वहाबियों की, जो नमाजों में तशहुद में उंगलियां हरकत में करते हैं, जो जोर से आमीन पुकारते हैं, ये वहाबी लोग हैं। अंग्रेजों ने इन्हें पकड़ना शुरू करा, अस्तग़फिरुल्लाह, और इन दरगाहियों ने मुगलिया सल्तनत की मस्जिदों पर कब्जा किया। आप देखिए उनको अंग्रेजों ने बख्शा, आज जितने भी मुगलिया सल्तनत की बनाई हुई जामा मस्जिदें हैं, जाओ किसी वहाबी के पास नहीं है, सारी मस्जिदें इन्हीं तलवे चाटने वाले अंग्रेजों के गुलामों की, सारी इमाम सरकारी तलाखाएं लेने वाले। उस वक्त उन्होंने ईमान वालों को बदनाम किया वहाबी का नाम देकर के, और सुनो जैसा बोगे वैसा काटोगे। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया सही मुस्लिम की रवायत, मन आद अली वलीयन फकद आदंतुहु बिलहर्ब, हजारों लाखों वहाबियों को अहले हदीसों को उसी दहली के अंदर और कुर्ब जवार के अंदर इन्होंने तहते किया, सूली चढ़ाई, खत्म किया, जहां कहीं भी ये मिलते थे इनको कत्ल किया जाता था, और कत्ल करवाने वाले खुद हमारे कलमा पढ़ने वाले यही थे। आज उसी अंग्रेज ने तुम्हें सबके ऊपर सबकी पेशानियों पर आतंकी का ठप्पा लगा दिया है, जैसा काटोगे बोगे वैसा काटोगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरे दोस्त से जो दुश्मनी करेगा मैं उससे ऐलाने जंग करता हूं, बहुत दिन हो गए, सजा मिलती है और मिलेगी। आज जहां भी दाढ़ी और टोपी नजर आती है उसके ऊपर आतंकी, हमारे बर्रे सगीर में खासतौर से हिंदुस्तान में अगर किसी के बारे में, ये जितने भी गैर मुस्लिम हैं ये चिल्लाते हैं ये वह ये वो है आतंकी, कह दिया तो झट से नाम किसका आता है दिमाग में, ख्याल किसका आता है बोलो, मुसलमान का आता है। अमरीका के चौराहे पर भी अगर कह दिया गया टेररिस्ट
तो किसका नाम आता है? बोलो, मुसलमानी का नाम आता है। इतना बदनाम किया गया है, वहां भी अगर कह दिया गया पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में बांग्लादेश, किसका नाम आता है? बोलो, किसका नाम आता है? तो जैसे टेट फॉर टेट, ये अल्लाह का अजाब है तुम्हारे ऊपर। तुमने अल्लाह के नेक बंदों के साथ दुश्मनी की, तुम अल्लाह के नेक बंदों के साथ लफ्ज वहाबी कह कह कर इनको बदनाम किया। आज अल्लाह ने तुम्हें आतंकी कहलवाकर दहशतगर्द का क्या करोगे? तुम कहां जाओगे? तौबा करो किसी के कंधे पर। और सुनो, मैं इस्लाम दुश्मन कुव्वतों से भी और इस्लाम दुश्मन ताकतों से भी, इस्लाम से दुश्मन कर दुश्मनी करने वालों को से भी एक बात मैं अच्छी तरह से बताना चाह रहा हूं। सुनो, किसी के कंधे पर खड़े होकर के आदमी ऊंचा नहीं होता। आदमी ऊंचा अपने किरदार से होता है, अपने अखलाक से होता है। एक दुकानदार के दुकान पर पचासों की भीड़ होती है, दूसरी दुकानदार के वही चीज बेच रहा है, लेकिन उसके पास एक दो शख्स भी उसकी दुकान पर नहीं आते। क्यों? उसका अखलाक अच्छा है, उसका किरदार अच्छा है, उसका माल भी अच्छा ना भी हो लेकिन उसकी जुबान अच्छी है, इसलिए लोग वहां खड़े होते हैं। वो कहता है, कोई बात नहीं भाई साहब, आप ले जाइए, अगर अच्छा होगा तो रख लीजिए, खराब होगा तो वापस कर दीजिएगा, आपका माल है, आपकी दुकान है। उसके पास एक नहीं पचास जाएंगे, लेकिन वो दुकान वाला जो बैठा हुआ कहता है, लेना है तो लो, नहीं जाना है तो जाओ। उसके पास कोई जाएगा आइंदा के लिए? आप कभी माल खराब हुआ वापस ले गए? नहीं नहीं नहीं, बिका हुआ माल दोबारा नहीं लेते, लेके जाओ भाई, हमको नहीं, कोई दोबारा जाएंगे आप उसकी दुकान पर? तो यह है किरदार। इस्लाम इतना अजीम है, इतना बुलंद है कि इसको गाली देकर, इसको बुरा कहकर, तोहमत लगाकर, रब्बे काबा की कसम, तुम खुद के मजहब को अच्छा नहीं कह सकते, खुद खुद के मजहब को बेहतर नहीं बना सकते। एक क्लासरूम के अंदर उस्ताद दाखिल हुआ, ब्लैक बोर्ड था, उसने एक लकीर खींच दी और बच्चों से कहा, मेरे बच्चों, इस लकीर को छोटा करने के लिए क्या तरीका अख्तियार किया जाए? बच्चों ने मुख्तलिफ तरीके बताए। एक बच्चा कहता है, उस्ताद नीचे से इसको कट करके, कट कर दो, ये लकीर छोटी हो जाएगी। दूसरे ने कहा, उस्ताद ऊपर से इसको कट कर दो, लकीर खुद बहुत छोटी हो जाएगी। यही सब गुफ्तगू हो रही थी कि इतने में एक होशियार लड़का, अकलमंद स्टूडेंट, तालिबे इल्म खड़ा हुआ और उसने कहा, उस्ताद इस लकीर को छोटी करना है? बोले, हाँ बेटा, इसे छोटी करना है। उसने उसी लकीर के बगल में एक उससे भी लंबी लकीर खींच दी और कहा, अब? कहा, उस्ताद? उस्ताद ने कहा, वाह सुभान अल्लाह, क्या अकल है, क्या दिमाग है, लकीर को छोटी करने के लिए, लकीर को मिटाने की जरूरत नहीं है, तुम उसके सामने एक उससे लंबी लकीर खींच दो, वो लकीर खुद बहुत छोटी हो जाएगी। गाली वो देते हैं, बुरा वो कहते हैं, रुसवाइयों की बातें इस्लाम के ताल्लुक से वो करते हैं जिनका अपना माल खोटा है, गंदा है, बदबूदार है, जो खुद गंदे हैं, जिनके अपने अखलाक गंदे, जिनके अपने सुलूक गंदे, जिनके अपने धर्म गंदे, वो इस्लाम को बदनाम। अगर तुम बहुत अच्छे हो, अगर कोई मुसलमान होता है तो इसमें इस्लाम की क्या कसूर है? इस्लाम का क्या कसूर है भाई? इस्लाम का कसूर यही है ना कि वो अच्छा है, वो अमन पसंद है, इस्लाम मुसावात की दावत देता है, इस्लाम बराबरी की बात करता है, इस्लाम छूत छात से लोगों को बचाता है, इस्लाम एक ईश्वरवाद, एक अल्लाह की इबादत का हुक्म देता है, इस्लाम एक अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाने और भीख मांगने का हुक्म देता है, एक अल्लाह को सजदा करने का, एक रसूल के मानने का हुक्म देता है, इस्लाम मरने के बाद स्वर्ग और नर्क और जन्नत और जहन्नम उसका तस्किरा करता है, वो दूसरी जिंदगी के बारे में भी तफसीलात बताता है, इस्लाम माँ बहन बेटी बीवी बच्चों के हकूक की बात करता है, इस्लाम जान के बदले जान की बात करता है, आंख के बदले आंख की बात करता है, इस्लाम चोरी करने वाले के हाथ काटने की बात करता है, इस्लाम अदल की बात करता है, इंसाफ की बात करता है। तुम अपना मजहब ढूंढो, तुम अपना धर्म ढूंढो, इस्लाम छोटा हो या बड़ा हो, सबको ये कुरान करीम पढ़ने की बात करता है, सबको कहता है कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये अल्लाह की किताब है, इसमें कोई शक नहीं, सब लोग पढ़ो, नहीं पढ़ोगे तो गुमराह हो जाओगे, नहीं पढ़ोगे तो जो है क्या कहते हैं, बर्बाद हो जाओगे, अल्लाह नाराज होगा। और तुम्हारी किताब तो यह कहती है, अगर कोई इसे छोटे धर्म वाला पढ़े, नीच जात वाला पढ़े, या कोई तुम्हारे बड़े बड़े के अलावा कोई और दूसरा ब्राह्मण के अलावा कोई और इस शास्त्र को पढ़ ले, तो शीशा पिघलाकर उसके कान में डाल दिया जाए, अंगार डाल दिया जाए, उसकी जुबान काट ली जाए, उसका यह कर दिया। तुम्हारा धर्म क्या है?
तो तुम अपने धर्म को संभालो, सुधारो, इस्लाम को छोटा मत करो, कर भी नहीं सकते तुम। इस्लाम को कोई छोटा कर सकता हरगिज नहीं, वो खुद छोटा हो जाएगा, जलील हो जाएगा, मरेगा। और मुसलमानों, आपको वही बड़ी लकीर बननी है, इसको छोटी करने की लो बड़ी लकीर है, सिर्फ उसके ऊपर चलना है। ये दुश्मन से बचने का तरीका मैं बता रहा हूं। क्या? अपने इस्लाम को फॉलो करो, अपने दीन पे फॉलो करो। कोई मुसलमान होता है उसको पकड़ो, वो क्यों मुसलमान हुआ है, उसको टॉर्चर मत करो। अरे भाई, इस्लाम के अंदर आजादी, ला इकराह फिद्दीन, इस्लाम में कोई भी जोर जबरदस्ती नहीं, कोई लालच नहीं, कोई पैसा देकर, कोई हुसन देखकर, कोई लड़की देखकर, कोई छोकरी देखकर मुसलमान होता है, ऐसा इस्लाम अल्लाह ताला को कबूल, बोलो अल्लाह, ऐसा इस्लाम अल्लाह नहीं कबूल करता है। यह तुम्हें भी समझना चाहिए, पूरी दुनिया को समझना चाहिए कि जोर जबरदस्ती या डॉलर से या पैसे से या लालच से या हुसन से या शादी से या ब्याह करने की गरज से अगर कोई इस्लाम कबूल करता है तो फिर वो मुसलमान नहीं है, वो काफिर का काफिर है। मुसलमान तो वो है जो अल्लाह को राजी करने के लिए, अल्लाह के लिए, अल्लाह को पहचानता, अपने मालिक को पहचानता है, अपने परमात्मा को जान जाता है कि उसका पैदा करने वाला, वो पैदा करने वाला, मेरा पैदा करने वाला वही है, जमीन और आसमान का पैदा करने वाला वही है, पूरी कायनात का पैदा करने वाला वही है। इसलिए वो कलमा पढ़ता है, मुसलमान होता है। पकड़ो उसको, उसको समझाओ। चोर होगा तो खुद ही समझ में आ जाएगा कि किस नीयत से मुसलमानों के घरों में दाखिल हो रहा है कलमा पढ़ करके, लड़की भगाने के लिए, माल कमाने के लिए, दौलत कमाने के लिए। ऐसे मुसलमान की जरूरत नहीं है, अच्छा है। और ऐ लोगों जो इस्लाम कबूल करना चाहते हो या कर रहे हो, सुनो, ये आजमाइश की भट्टियां हैं। ये कौन सी आजमाइश है? सहाबा तो एक से एक आजमाइशों से मुबतला किए गए, मुबतला हुए और उनको आजमाया गया, लेकिन वो यही कहते रहे अल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। जमीन हिल गई, आसमान हिल गए, पहाड़ हिल गए, सब कुछ हो गया, लेकिन वो अपनी जगह से कलमे शहादत पढ़ने के बाद हरगिज हरगिज, ये मोहब्बत थी अल्लाह की, ये शीरनी थी। बिलाल हबशी से किसी ने पूछा कि जब मक्के की गलियों में आपके सीने पर पत्थर रखकर और आपके गले पर गरम गरम रेतों पर जब आपका आपका मालिक खड़ा होकर के आपको घसरवाता था या पत्थर मरवाता था, आपको कैसा लगता था? कहते हैं कि उस वक्त की जो लज्जत थी वो लज्जत अपनी जगह थी। मैं उस शीरनी में, उस मिठास में अल्लाह ताला की तरफ से इस तरह से मैं मदहोश हो जाता था कि मुझे अपने दुखों और दर्दों का कोई उसका पता नहीं होता था। ये है ईमान। बात समझ में आई? इसलिए मुसलमान भाइयों, इलाज यह है जो अल्लाह ने कुरान में बतलाया है। तुम बदनसीब, हम बदनसीब, सब कुछ मौजूद हमारे पास, फिर भी हम डरे हुए, सहमे हुए। क्यों डरते हो? क्यों सहमे हुए हो? जुर्रत के साथ रहो, हिम्मत के साथ रहो, अखलाक के साथ रहो, जुबान गंदी ना करो, अखलाक गंदे ना करो, सब्र करो। सुनो नुस्खा, इलाज सुनो, अल्लाह के तबारक ताला ने क्या बतलाया। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इस्तईनू बिस्सब्री वस्सलाह इन्नल्लाह मा सबरीन। ए ईमान वालो, दुश्मनों से निजात चाहते हो, परेशानियों से निजात चाहते हो, दुखों से निजात चाहते हो, उससे बचना चाहते हो, सुनो ए ईमान वालो, तुम्हारे दुश्मन तो होंगे ही, तुम यहां ऐशो इशरत करने नहीं आए टांग फैला के एसी एयर कंडीशनों में मजे लेने के लिए, ना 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 ना, तुम इस दुनिया में अमन कायम करने के लिए आए हो, अल्लाह के दीन को कायम करने के लिए आए हो, इस दुनिया को अमन और शांति देने के लिए आए हो। चाहे वो कोई यहूदी हो, नसरानी हो, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, बुद्धिस्ट हो, जैन हो, कोई भी हो मजहब का, तुम्हारे वजूद से उसे मसर्रत हासिल हो, खुशी हासिल हो। वो जहां तुम रहो, तुम्हारे साथ रहना वो अपने आप को फखर समझे कि ये मेरा भाई मुझे बचाएगा, बचाएगा, मेरी बीवी बच्चों की हिफाजत करेगा, मेरे घर बार की हिफाजत करेगा। ऐसे मुसलमान बनो, ऐसे मुसलमान बनो। समझ में आई बात कि नहीं आई? और नमाज पढ़ो, मदद तलब करो, किससे? ख्वाजा गरीब नवाज से, गौसे आदम का नारा लगाओ, चिल्ले, दरगाह, मजार, हैं? नारा लगाओ, आ रहा है रबीउल अव्वल का जश्न मनाएंगे। किस चीज का जश्न मनाएंगे? ये शर्म तुमको मगर नहीं आती? किस चीज का जश्न मनाओगे? खैर, बात लंबी ना हो जाए, वक्त नहीं। कहने का मतलब यह है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इस्तईनू बिस्सब्र वस्सलाह, सब्र करो, सब्र करो, नमाज की पाबंदियां करो, नमाज पढ़ो, मस्जिदों को आबाद करो। इन्नल्लाह मा सबरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। और सुनो, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा, वला तस्तवी अल हसनतु वला सय्या,
अच्छाई और बुराई बराबर नहीं हो सकती, खैर और शर, खैर और शर यकसां और बराबर, एक तरह शर शर है, गंदगी गंदगी है, तहारत पाकी पाकी है। समझे बात? इस्लाम और कुफ्र दोनों बराबर हो सकते? इदफा बिल्लती ही अहसन فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ, یہ ہے نسخہ بچنے کا دشمنوں سے. وہ تمہیں گالیاں دیتے ہیں, وہ اسلام کو مٹانے کی بات کرتے ہیں, تم کو مٹانے کی بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ان کی نیشنلٹی چھین لو, ان کو پاکستان بھیج دو. ان کو کہاں بھیج دو؟ 47 میں ملک بٹ گیا تھا دھرم کے نام پر, ایک دھرم والے ادھر چلے گئے, تو یہ کہاں باقی؟ ان کو بھی پاکستان بھیجو یا قبرستان. ہنس دیا کرو, مسکرا دیا کرو, تمہارا یہ مسکرانا ان کے لیے موت ہے. ان کے لیے کیا ہے؟ موت ہے. تم ہنسو ان کی جہالت پر, ان کی حماقت پر, ان کی لا علمی پر, ان کی غباوت پر, ان کی بیوقوفی پر, کہ کتنے بڑے جاہل ہو. کسی کے باپ کا ملک ہے؟ کس کے باپ کا ملک ہے؟ ہر ملک ملک ماست کہ ملک خدا ماست. ہم ہندوستان میں رہیں, پاکستان میں رہیں, افغانستان میں رہیں, قبرستان میں رہیں, کہیں بھی رہیں, ہمارے اللہ کا ملک ہے, اس لیے وہ ہمارا ملک ہے, سب ہمارا ملک ہے. سمجھ میں بات آئی کہ نہیں آئی؟ وہ بیچارہ مر رہا ہے, رو رہا ہے کہ یہی ایک ملک ہے, اگر یہاں نہیں رہیں گے ہم کہاں جائیں گے؟ کیوں رو رہے ہو؟ یل اگر اللہ کے اوپر ایمان ہے تو تمہارے لیے اللہ کوئی نہ کوئی ملک بنا دے گا, بتائے گا. ہمارے لیے تو پوری دنیا ہماری ہے, رشیا ہو, امریکہ ہو, چائنا ہو, جو کوئی بھی ہو, الحمدللہ ہم رہتے ہیں. لیکن آپ لڑائی جھگڑا نہ کرو. ادفع باللتی ہی احسن, رب نے بتایا دشمن سے بچنا ہے, احسن اور بہترین طریقے سے اس کا دفاع کرو. پیاس بھوکا ہے, کھانا کھلاؤ, دوا نہیں ہے, پیسے دے دو. ہاسپٹلوں میں جاؤ, یہ نہ دیکھو کہ اس نے تلک لگایا ہوا ہے, بیدیا لگائی ہوئی, یہ کون ہے, ہندو ہے کہ مسلمان ہے, کہ سکھ ہے کہ عیسائی ہے. پیسہ ہے نکالو, پرچی لو, جاؤ دوا خرید کر آؤ. انسانیت کی خدمت کرو, احسن طریقے سے بہترین اخلاق پیش کرو. سمجھ میں بات آئی؟ ادفع باللتی ہی احسن, خدمت خلق کرو. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینے کے اندر یہودی بھی تھے, مسلمان بھی تھے, منافقین بھی رہتے تھے. آپ نے سب کے ساتھ حسن سلوک کیا, کیا کہ نہیں کیا؟ بولو, یہ کردار ہے. وہ جھوٹے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ مسلمان اپنے سوا کسی کو برداشت نہیں کرتا. 4 ملین لوگ اسی خلیج میں پڑے ہوئے ہیں, غیر مسلمین, ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی, کرسچن, اسی خلیج گلف میں. کوئی بھی مائی کا لال بتا دے کسی کے بھی بال بھی باقی ہو رہے ہیں؟ بولو, کسی کو کوئی تکلیف ہو رہی ہے؟ ایک ملک کے اندر کچھ مسلمان ہیں, ان کے لیے ان کی موت جا رہی, ان کی میتیں نکل رہی ہیں, چلا رہے ہیں, عجیب حال ہے. اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے. بولو آمین. ادفع باللتی ہی احسن طریقے سے, اخلاق سے, پیار سے. اللہ فرماتا ہے تو تمہارے درمیان اور اس کے درمیان جب تم اچھے طریقے سے دفاع کرو گے تو جو دشمنی ہوگی, عداوت ہوگی, اللہ فرماتا ہے وہ ختم کر دے گا اللہ. کانہ ولی الحمیم, اور تمہارا بہترین دوست بن جائے گا, بہترین دوست بن جائے گا. اور ہم نے دیکھا 47 سے پہلے اسی ہندوستان میں ہندو بھی, مسلمان بھی, سکھ بھی, عیسائی بھی, سارے بیٹھے ہوئے ہیں, سارے مسلم لیڈران بھی بیٹھے ہیں, غیر مسلم لیڈران ایک ساتھ ایک ٹیبل پر یہاں سے لے کے لندن تک بیٹھے ہوئے, بات چیت ہو رہی ہے, کوئی مشکل نہیں ہو رہی. آج نہ جانے کہاں سے یہ مشکلات پیدا ہو رہی ہیں. بہرحال اللہ فرماتا ہے وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا, لیکن یہ ہنر, یہ حکمت اسی کو حاصل ہوگی جو صبر کرنے والا ہے. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَزٍ عَظِيمٍ, اور یہ دولت اسی کو حاصل ہوگی, بڑا نصیبے والا ہوگا. اس لیے نصیبے والے بنو, اچھے بنو, نیک بنو, سب کے لیے کہ تمہارے اوپر لوگ فخر کریں. اور تیسری اور آخری چیز علاج بچنے کا تو یہ ہے, نماز اور اللہ سے قربت اور صبر اور نماز. اور دوسری چیز کیا ہے؟ حسن اخلاق. دفاع احسن طریقے سے ہو, اچھے طریقے سے ہو. اب وہ حالات جب آتے ہیں دوسرے وہ بات کی بات ہے, لیکن فی الحال جہاں بھی رہیں آپ امن و سکون کے ساتھ اپنے اخلاق, نبی کے اخلاق کو اپناتے بھی رہیں. اور تیسری چیز ہے, جس نبی نے اپنے بچے سے
अपने भाई अब्दुल्लाह बिन अब्बास से कहा था, या गुलाम अहफ़ज़ुल्लाह अहफ़ज़क, ए बच्चे अल्लाह को याद रख, अल्लाह तुझे याद रखेगा, अल्लाह के दीन की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करे। बात समझ में आई? अल्लाह के दीन की हिफाजत करो, पेट की, घर की, बीवी बच्चे, ठीक है, उतनी न करो कि अल्लाह का दीन लूटे पिटे कटे जलील हो और तुम ऐश और इशरत की रोटियां तोड़ो, फिर तुम्हें इज्जत का कोई हक हासिल नहीं होगा। याद रखो, इज्जत चाहते हो, अल्लाह फरमाता है अल्लाह के नबी अहफ़ज़ुल्लाह अहफ़ज़क, अल्लाह उसके दीन की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। अहफ़ज़ुल्लाह तजिद तिजाहक, अल्लाह के की हिफाजत करोगे उसके तालीमात की तो अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। अपने सामने अल्लाह को अपना मददगार पाओगे, अपने सामने अल्लाह का अल्लाह को अपना मददगार पाओगे, कहीं भी दुश्मन आएगा अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। कब? जब तुम अपने दीन की हिफाजत के लिए, और सुनो वैज़ ये नुस्खा है, वैज़स्तअनता फस्तईन बिल्लाह, और जब मदद मांगो तो किससे मांगो? अर्श वाले से मांगो। या अली तोड़ दुश्मन की नली, ऐसा नहीं या अली मुश्किल कुशा, या फलानी मुश्किल कुशा, तू आज या अली मुश्किल कह रहा है, वो उधर जय बजरंग बली कह रहा है, तेरे में उसमें क्या फर्क, क्या फर्क है? खैर, अल्लाह हिदायत अता फरमाए, बोलो आमीन। सुनो वालम, ये बात आखिरी अल्लाह के नबी ने फरमाई, वालम अन अल-उम्मा लव इज्तमअत अला अन यनफऊक बिशैइन लम यनफऊक इल्ला बिशैइन कद कतबहु अल्लाह लक, पूरी कायनात अगर इकट्ठा हो जाए कि तुम्हें जर्रा बराबर भी कोई फायदा पहुंचाए लेकिन अल्लाह तुम्हें फायदा नहीं पहुंचाना चाहता, तो ये सब मिलके तुम्हें फायदा पहुंचा सकते। यह है नबूवत की तालीम, इस्लाम की तालीम। वाइनिस्तमउ अला अयदुरुक बिशैइन लन यदुरुक इल्ला बिशैइन कद कतबहुल्लाहु अलैका, ए बेटे सुन, अगर पूरी दुनिया मिलके तुझे नुकसान पहुंचाना चाहे लेकिन अल्लाह तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता, तो सुन, पूरी दुनिया मिलके तुझे कोई जर्रा बराबर भी नुकसान पहुंचा सकती? रफ़अतिल अक़लाम वजफ़तिस सुहुफ़, कलम खुश्क हो गए तकदीरों के, सहीफे खुश्क हो गए, कलम उठा लिए गए। यह रिवायत जो है तिर्मिज़ी के अंदर है, और इस ताल्लुक से बहुत सारी रिवायतें। बहरहाल अज़ीज़ाने गिरामी, दुश्मन से बचाव की तरकीबें और दुश्मन से महफूज रहने का ढंग और तरीका मैंने आपकी खिदमत में रखा है। समझ में बात आई कि नहीं आई? बोलिए, इंशाअल्लाह इसके ऊपर अमल होगा, इंशाअल्लाह हमें नेक और सालेह और कुरान और सुन्नत के ऊपर अमल करने वाला बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बारक अल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अज़ीम वनफ़अनी वइय्याकुम बिल आयात वज़िक्र हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन बर्रऊफुर रहीम। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعدكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأعظم وأكبر والله يعلم ما تسمعون الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله Soğuk ve sıkıyor. Allah'a
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وليسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله سمع الله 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 أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله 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 أكبر الله الله أكبر Allah.